ताओसहूम एक गैर वाज़ेह मज़हर है जो 1990 की दहाई के अवाइल से न्यू मैक्सिको यूएसए के एक छोटे से कस्बे ताओस के कुछ रहायशियों की तरफ से सुनी जाने वाली कम फ्रीक्वेंसी गंगनाती आवाज़ है। जो लोग उसका तजुर्बा करते हैं वो इस आवाज़ को एक मुस्तकिल कम आवाज़ के तौर पर बयान करते हैं जो दौर दराज के डीजल इंजन की आवाज़ से मुशाबहत रखता है। जो चीज़ इस इसरार को हैरान किन बनाती है वो इसकी अदम मुताबकत है। तौस में हर कोई हम आवाज़ नहीं सुन सकता और जो लोग ऐसा करते हैं वो अक्सर कम तादद वाली आवाज़ों के लिए हसास होते हैं। मुतअद्दिद तहकीकात के बावजूद हम का सहीह ज़रिया या वजह नामालूम है। मुख्तलिफ नज़रियात तजवीज़ किए गए हैं जिनमें कुदरती अर्जियाती अमल से लेकर बरक़ी मक़नाटीसी सिग्नल्स या यहाँ तक कि नफ्सियाती अवामिल शामिल हैं, लेकिन किसी भी हतमी वज़ाहत की तस्दीक नहीं की गई।